आदिति साहू धमतरी छत्तीसगढ़ से बिलोंग करती हूँ और आज मैं आई हूँ ग्राम सेमराडीह और लगभग 6 महीने पहले ये जो फूड सप्लीमेंट है मैं चाची को दी थी। तो आइए सुनते हैं कि इनको क्या क्या प्रॉब्लम था और ठीक है क्या क्या हुआ है। तो चाची बताइए आप इसको कब से ले रहे हैं? 3-4 महीने। और अब जब फर्स्ट मिले थे तो आपका आवाज़ इसमें बिल्कुल भी नहीं आ रहा था, तो कितने दिन में आवाज़ आया? 1 महीने आके 1 महीने में इनका आवाज़ आना स्टार्ट हो गया और आज लगभग 6 महीना हो गया है इनको लेते हुए। और 6 महीने के बाद जो इनका आवाज़ आप खुद सुन सकते हैं। और साथ में चाची को बीपी भी था, तो ये बीपी का जो दवाई है वो बिल्कुल भी नहीं ले रहे हैं। चाची बताइए आप अभी दवाई ले रहे नहीं। और साथ में गैस का भी प्रॉब्लम था, वो भी ठीक हो गया है। तो चाची आप इसके बारे में क्या बोलना चाहेंगे? ये सबको लेना चाहिए क्या? अच्छा है तो दवाई अच्छा है, मोरा अच्छा रखा कर सबको लेना चाहिए। हाँ जब से देना। तो ये चाची को देख के मुझे बहुत ही खुशी हुआ क्योंकि जिनका आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रहा था उनका इसे खाने से आवाज़ आया है। तो ये भी बोल रहे हैं कि हाँ ये जो दवाई है उनको सबको लेना चाहिए। थैंक यू रेनेटस।